जिन लोगों को खर्राटे आने की प्रॉब्लम है उसके लिए आज मैं कुछ योगिक क्रियाएं बताती हूँ आपको, योगिक मुद्राएं। और खर्राटे आने का कारण क्या है कि जो हमारी नेक थ्रोट है उस पर फैट बढ़ जाता है, अंदर जो मसल्स है उन पे भी फैट बढ़ जाता है, जिसके कारण जब हम सोते तो उस स्लीप टाइम में एक साउंड क्रिएट होता है। करना क्या है आपको, नाइट में सोते टाइम आपको मस्टर्ड ऑयल फिंगर से अपने नोज में लगाना है अंदर अच्छे से। और दोपहर में आपको गाय का घी लेना है और देसी गाय का घी, उसके ड्रॉप अपने नोज में डालकर यहाँ पे ये साइनस वाले एरिया में आपको मसाज करनी है। ठीक है। और फिर एक योगिक क्रिया मैं आपको बता रही हूँ, ऐसे अपनी फिंगर टिप को मिलाना है, सांस भरना है, गालों को फुलाना है, नोज को ब्लो किया, चेन लॉक लगाया, कैपेसिटी के अनुसार होल्ड करना है, फिर चेन लॉक हटाते हुए रिलैक्स करना है। ये क्रिया आपको कम से कम 10 टाइम करनी है। 5 टाइम से शुरू करके आपको 10 टाइम इसको करना है। डेली में इसका अभ्यास करना है आपको खाली पेट। और आप देखिए 2 वीक में ही आप ये डेली में ये क्रिया करोगे और वो ऑयल वाला उपाय करोगे आप, तो आपको एक चमत्कारिक लाभ मिलेगा। ये